तो हेलो दोस्तों, आज हम करने जा रहे हैं HRCT ऑफ चेस्ट। ये पेशेंट का छाती का CT स्कैन डॉक्टर ने लिखा है जो हम करने जा रहे हैं। इसमें हम मशीन से पेशेंट को बोलते हैं सांस रोकने के लिए और फिर थोड़ा देर के बाद फिर सांस लेने के लिए बोलते हैं। CT जब चेस्ट करते हैं तब जैसे मशीन से देखिए ये आवाज़ आ रहा है। वीडियो में मैं रिकॉर्ड जो कर रहा हूँ इसमें देखिए मैं सांस रोकने के लिए भी बोल रहा हूँ और फिर थोड़ा देर बाद सांस लेने के लिए बोल रहा हूँ। उसमें चेस्ट का सभी ब्रोंक्यूल्स बहुत क्लियर दिखाई देता है, इसलिए सांस रोकने के लिए हम लोग बोलते हैं, लंग्स में खासकर।